एसडीएम सीओ बीडीओ ने सुनी जन समस्याएं। शनिवार को संपूर्ण समाधान दिवस में एसडीएम, सीओ, बीडीओ एवं नायब तहसीलदार आदि ने जन समस्याओं को सुना। मोहल्ला ललितपुरी बनैया की संतोष कुमारी, मीरा शर्मा, सत्यप्रकाश, अनुज कुमार, त्रिवेंद्र गंगवार, पृथ्वीराज सहित कई दर्जन महिला व पुरुषों ने एसडीएम को प्रार्थना पत्र देकर बताया कि बनैया प्राथमिक विद्यालय के सामने मिर्च कटवाने का कारोबार एक व्यक्ति के द्वारा किया जाता है, जिससे मिर्च का बीज उड़कर घरों में आता है और आंखों में पड़ता है। कारोबारी मिर्च के कूड़ा करकट में आग लगा देते हैं, जिससे पड़ोस में रहने वाले लोगों को सांस लेने, खांसी, जुकाम में एलर्जी जैसी बीमारियां उत्पन्न हो रही हैं। महिलाओं ने बताया कि एसडीएम ने 1 सप्ताह में समाधान करने का समय दिया है। समाधान दिवस में कुल 35 शिकायतें पंजीकृत हुईं, जिसमें मौके पर 2 का निस्तारण किया गया। राजस्व की 24, पुलिस की 2, विकास विभाग की 3, आपूर्ति की 4 व अन्य विभाग की 2 रहीं। इस दौरान एसडीएम उदित पवार, सीओ हर्ष मोदी, बीडीओ फतेहगंज पश्चिमी आशीष पाल, आपूर्ति निरीक्षक सुनील भटनागर, एसडीओ हरिओम पवार, पीडब्ल्यूडी जई गौरव सोलंकी, सीडीपीओ प्रभारी इंदिरा फिरमाल सहित तमाम अधिकारी व प्रतिनिधि आदि मौजूद रहे। गुड़िया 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 कौन से गांव की रहने वाली है? ललितपुरी से। मोहल्ला ललितपुरी मीरगंज का। हाँ, मीरगंज का ललित। आप लोगों ने आज जो तहसील लेवल पर समस्या उठाई, ये क्या है मामला? मिर्चन का ही मामला है। मिर्चों का? हाँ। कौन व्यवसाय करता है वहाँ? लाला जी। क्या नाम है उनका? क्या नाम है? दिनेश लाला। ये वहाँ आबादी है, आबादी के बीच में मिर्चों का काम करते हैं। हाँ। क्या दिक्कत होती है उससे? इतनी हवा चलती है, धड़ा हो रहा उन पर। अच्छा। हाँ। और छोटे छोटे बच्चे हैं हमारे, उनको ताई तकलीफ हो रही जाएगी, आदमी सांस की मार जाएगी, उन्हें सबको ताई दिक्कत आएगी। अच्छा, तो इससे पहले भी तो आप शिकायत कर चुकी है? इससे पहले भी शिकायत कर चुके हैं, जब सुनवाई नहीं होती है, कोई समाधान नहीं हुआ ना। आज क्या कहा इन्होंने? आज भी हफ्ता भरी का टाइम मांगा। अच्छा, ये कह रहे 1 सप्ताह और रुक जाओ। हाँ, पहले भी जय कही थी कि 1 हफ्ता और रुक जाओ, कहा था हट जाओ, अब भी नहीं हटा। तो अब फिर भी 1 हफ्ता का टाइम मांग लिया। तो मिर्चों का जो व्यापार है, सुखाना है, कटवाना, खुलेआम रास्ते में होता है? रास्ते में ही हो रहा है, जैसे हम लोग खुलेआम ऐसे छत पर फैलाते हैं, ऊपर जैसे हम लोग धसा उड़ता है, जैसे हम लोग कितना कहाँ चले जा। पूरी बस्ती परेशान है। पूरी बस्ती परेशान है। हमारा ही है, बहुत घास आती है। क्या मांग कर रहा है आप लोग? क्या मांग जो कारोबार चल रहा है वहाँ बंद करा रहे हो? तो आईसी साहब ने क्या कहा? क्या नाम है आपका? क्या कहना चाहिए? इसका कारोबार चल रहा है, क्या कारोबार कर रहा है? लगातार मांग कर रहे हैं बंद कराने की। आज भी जो है जानना पड़ेगा का